हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अवर स्कूल्स चैनल। आई एम मिसेज राधिका सोनवलकर, योर बीएसटी टीचर। टिल नाउ वी हैव कंप्लीटेड द प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट बाय हेनरी फ्योल एंड साइंटिफिक प्रिंसिपल्स बाय एफ डब्ल्यू टेलर। एंड नाउ वी आर ऑन द साइंटिफिक टेक्निक्स विच आर गिवन बाय द फ्रेडरिक टेलर, एफ डब्ल्यू टेलर। टिल नाउ वी हैव डिस्कस टू टेक्निक्स। फर्स्ट वन इज फंक्शनल फोरमैनशिप, इन विच वी हैव डिस्कस दैट द फैक्ट्री शुड बी डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स, दैट इज वन इज प्लानिंग डिपार्टमेंट, अदर वन इज प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। देन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट शुड बी डिवाइडेड अगेन इन टू फोर हेड्स, दैट इज रूट क्लर्क, इंस्ट्रक्शन कार्ड का, डिसिप्लिनेरियन एंड टाइम एंड कॉस्ट का क्लर्क। देन नेक्स्ट प्रोडक्शन डिपार्टमेंट शुड बी डिवाइडेड अगेन अंडर द फोर हेड्स, फोर डिपार्टमेंटल हेड्स दैट आर गैंग बॉस, स्पीड बॉस, रिपेयर बॉस एंड इंस्पेक्टर बॉस। दिस ऑल आर इन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद द वर्कर्स एंड दे सजेस्ट एंड दे डेफिनेटली हेल्प द वर्कर्स इन देयर वर्क। नाउ देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द नेक्स्ट साइंटिफिक टेक्निक, दैट इज वर्क स्टडी। वर्क स्टडी, इन वर्क स्टडी वी हैव स्टडीड अबाउट द मैथड स्टडी, मोशन स्टडी, टाइम स्टडी एंड फटीक स्टडी। All these studies are really important to decide to do the work study. In fatigue study, tiredness we have learned. In time study, we decided the standard time for work. In motion study, we have reduced the motions, movements, extra movements of the person. And in method study, we have choose the best method of performing job. A little bit recap we have done. Now come to the next technique, that is third technique. So standardization and simplification. This technique is really very important. In this technique, first we will understand what is standardization and then we will go for the simplification of work. Standardization means setting standard of different factors. We are setting standard for different factors, or we can say that setting standards for various business activities. What are these business activities? See, first come to the main point. कि अगर इफ इनपुट इज गुड क्वालिटी, इफ इनपुट इज ऑफ गुड क्वालिटी देन डेफिनेटली द आउटपुट विल बी ऑफ गुड क्वालिटी। तो व्हाई वी आर सेटिंग स्टैंडर्ड्स? टू मेंटेन द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट। व्हेन वी टॉक अबाउट द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स, इट इज नॉट ओनली द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट बट ईच एंड एवरीथिंग शुड बी स्टैंडर्डाइज्ड, राइट फ्रॉम द सिलेक्शन ऑफ रॉ मटेरियल्स, यूजिंग ऑफ इक्विपमेंट, विच टाइप ऑफ इक्विपमेंट यू आर यूजिंग, मशीन्स and the equipment, tools, machine, raw material, etc., working condition, all we have to standardize. We have to set standard for them. Not only the quality but the size, type, measure, weights, etc., all also standardized. Now in this I am giving you one simple example. If suppose I want to make cake at home, so right from the starting, the ingredients which I am using for the cake and the pot which I am using, the method which I am using oven or I am using microwave oven or I can cook it on the gas. तो जो भी method मुझे use करना है एक अच्छे quality का cake बनाने के लिए, मुझे उसको एक अच्छे quality के ingredients डालने पड़ेंगे। Suppose if I am making cake and the baking soda, you must be knowing that baking soda and baking powder is used in while making cake. तो अगर मैंने baking powder, baking soda का standard मतलब अच्छी क्वालिटी का यूज़ नहीं किया तो डेफिनेटली मेरा केक फ्लफी नहीं बनेगा। तो कीप इन दिस माइंड, इफ योर इनपुट इज गुड ऑफ गुड क्वालिटी, इफ एवरीथिंग इज हैविंग इट्स स्टैंडर्ड, डेफिनेटली द आउटपुट विल बी ऑफ स्टैंडर्ड। स्टैंडर्डाइजेशन रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ सेटिंग स्टैंडर्ड फॉर बिजनेस वेरियस एक्टिविटीज एंड दिस स्टैंडर्ड्स आर डिसाइडेड राइट फ्रॉम द स्टार्टिंग टिल द एंड। Suppose I want to make this pen of good quality, so the product, the things which I am using, the particular ink, the plastic, the isme jo this pointed, see this is black color, the black ink which I am using, whatever things I am using should be of good quality, isn't it? If you want the output good, then the input should be of good quality. आपको सबके लिए एक standard set करना है। तो tailor is saying you have to set standard for each and everything, right from the procurement of raw material, the tools which you are using, equipment you are using, machine you are using, or the size of your product, type of your product, or the measurement, किस measure का होना चाहिए, किस weight का होना चाहिए, everything should be of standard size. अगर आपने
बार बार आप उस स्टैंडर्ड साइज का नहीं होगा तो मे बी आपके जो आउटपुट होगा वो वेरिएट करेगा, ठीक है. नाउ व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क. नाउ फर्स्ट वन इज टू रिड्यूस गिवन लाइन ऑफ प्रोडक्ट टू फिक्स टाइप साइज एंड कैरेक्टरिस्टिक्स. लाइन ऑफ प्रोडक्ट मीन्स एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की वी कैन हैव डिफरेंट लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स. फॉर एग्जाम्पल पतंजलि और एनी अदर इज हैविंग डिफरेंट लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स. दे आर मैन्युफैक्चरिंग ग्रॉसरीज, दे आर मैन्युफैक्चरिंग मेडिसिन, दे आर मैन्युफैक्चरिंग क्लोथ, दे आर मैन्युफैक्चरिंग स्टेशनरी. तो दीज आर डिफरेंट आइटम्स, मैं ये एक डिफरेंट लाइन ऑफ प्रोडक्ट है. सपोज स्टेशनरी इज माई लाइन ऑफ प्रोडक्ट, तो आई हैव टू कीप फिक्स टाइप, एक डेफिनेट टाइप का प्रोडक्ट मुझे यूज करना है, साइज का एंड कैरेक्टरिस्टिक्स का. ओके, तो दिस हेल्पिंग टू रिड्यूस द गिवन लाइन ऑफ प्रोडक्ट टू फिक्स टाइप साइज एंड कैरेक्टरिस्टिक्स. हम कम बहुत सारे टाइप्स, बहुत सारे साइज अलग अलग नहीं बना के एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड सेट करेंगे, उसके हिसाब से बनाएंगे. नेक्स्ट, टू इंट्रोड्यूस द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स सच दैट दे आर इजीली इंटरचेंजेबल. समटाइम हमें ऐसे प्रोडक्ट्स को यूज करना है कि हम इंट्रोड्यूस द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ आइडेंटिकल प्रोडक्ट, ऐसा आइडेंटिकल प्रोडक्ट यूज करना है कि वो अगर हमारे पास वो नहीं होगा तो हम इंटरचेंज कर सकते हैं उसको, किसी के साथ भी चेंज कर सकते हैं. नेक्स्ट वन इज टू एंश्योर क्वालिटी ऑफ स्टैंडर्ड्स. दिस इज द मेन, वी हैव टू मेंटेन क्वालिटी ऑफ स्टैंडर्ड. एंड लेट्स टू एस्टेब्लिश क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ मैन एंड मटेरियल. जब स्टैंडर्डाइजेशन में फर्स्ट वी हैव टू एस्टेब्लिश क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ मैन एंड मटेरियल, बोथ मैन एंड मटेरियल. सी हाउ टू मेंटेन क्वालिटी ऑफ मैन, राइट फ्रॉम द सिलेक्शन, राइट फ्रॉम द इंटरव्यू. जब आप वैन यू आर हायरिंग अ पर्सन, यू हैव टू मेंटेन क्वालिटी ऑफ योर क्वालिटी ऑफ द पर्सन वर्किंग इन योर ऑर्गेनाइजेशन. अगर आपने अच्छे स्टैंडर्ड क्वालिफाइड, वेल क्वालिफाइड, वेल एजुकेटेड लोगों को सिलेक्ट किया तो डेफिनेटली क्वालिटी ऑफ मैन फोर्स विल इंक्रीज, विल बी गुड. एंड मटेरियल आई हैव ऑलरेडी डिस्कस. तो दिस इज ऑल अबाउट द स्टैंडर्डाइजेशन, गिविंग स्टैंडर्ड टू ईच एंड एवरी स्टेप ऑफ योर वर्क. After that, we will go for the simplification which is connected to the standardization. Next, we will discuss about the simplification. Now, come to the simplification of work. What is simplification means? See, simplification in general term, we can say that किसी भी चीज़ को simple करना, उसको ज़्यादा complicate नहीं करना है. We have to make it simple. How? Put an end to the unnecessary type, quality, size and weight of product. We should put the end to the different unnecessary types of the product, or we can say that unnecessary diversity of product. हम कोई भी product को अलग अलग size, अलग अलग weights, अलग अलग measurements, अलग अलग material के साथ अलग अलग quality का बना सकते हैं. But और इसके variation बहुत है, आप n number of products बना सकते हो same raw material के साथ, आप n number of products बना सकते हो. But providing variety your products, to variety dena is good, but unnecessary variety will cost you labor, more machine, more tools, and definitely it is not at all cost effective. I will give you one example. When you go for the when you purchase any television, how many different size you will get? I'm not having much knowledge about it, but maybe 32 inch, 42-43 inch and 150. ऐसा तो नहीं है 30 inch, 31 inch, 32 inch, 33, 34, 35, 36, 37 till 50. Then what will happen? From 30 to 50 there are 20 varieties. You have to make 20 variety of television. But what will happen? अगर आप 20 variety के बनाओगे तो आपको उस तरह के machine, उस तरह के tools, उस तरह के labors लगेंगे और definitely सारे के सारे products will not be in demand. तो इसीलिए एक standard size दे दिया कि 32 inch टेलीविजन, देन एक राउंड फिगर ले लिया कि 40 inch, एक 51 inch, ऐसे तीन वेरिएशन दे दिए कि ये पर्टिकुलर साइज का टेलीविजन है, इतना इतना या फिर इतना. तो नाउ आई थिंक यू विल अंडरस्टैंड द हाउ वेराइटी विल इंक्रीज योर कॉस्ट, है ना. हर तरह की क्वालिटी वेराइटी आप करोगे अपने प्रोडक्ट में तो डेफिनेटली इट विल इंक्रीज टू योर कॉस्ट, और बहुत सारे प्रोडक्ट में भी सेल आउट भी नहीं होंगे. ओके, नाउ हियर आई एम टॉकिंग व्हाट the simplification, how simplification will help us. It will definitely help us to save cost of labor, machine, tools, etc. In your book, one example is given of shoe manufacturing company. I am reading for you. For example, it is all right for a shoe manufacturing company to manufacture shoes of size 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. But in see, आपका shoe size 7 होगा या फिर maximum I think 10 तक का size होता है.
तो दे आर मैन्युफैक्चरिंग फ्रॉम जीरो, मतलब जो छोटा बच्चा होता है उसके साइज से लेकर बड़े से बड़े पर्सन तक, 10 साइज तक. ओके, इफ माई साइज इज बिटवीन 6 and 7, ओके, इफ आई वॉन्ट, इफ आई लाइक टाइट फिटिंग आई कैन यूज 6 साइज फुटवेयर, ऑन आई लाइक लूज फिटिंग तो आई विल गो फॉर 7. अब अगर आपने जर, इफ यू वॉन्ट टू इंक्रीज वेराइटी, वॉट यू विल डू, 6 नंबर साइज शू, 6.25 साइज, 6.5, 6.75, then 7. You are unnecessarily increasing this sizes, isn't it? तो आपको सिर्फ 6 रखना है, 7 रखना, then definitely come to 8. तो unnecessary, don't create the different sizes, different qualities, different weights, different thing. Don't increase or diversify your product. यूज मिनी, कम से कम जितना हम कर सकते हैं उस प्रोडक्ट पर्टिकुलर इसको आप यूज कर सकते हो. ओके, वॉट आर द एम्स? फर्स्ट वन इज ऑब्जेक्टिव ऑफ द सिंप्लीफिकेशन, अफेक्टिंग इकोनॉमी इन यूज ऑफ मशीन एंड टूल्स. आपकी इकोनॉमिक, मतलब आप कम से कम खर्चा, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा वेराइटी रखोगे आप उस तरह के मशीन्स लगेंगे, उस तरह के टूल्स लगेंगे, उतने लेबर्स लगेंगे. बट इफ़ यू आर यूजिंग लेस वेराइटी, डेफिनेटली मशीन एंड टूल्स यू विल, लेस मशीन एंड टूल्स यू विल रिक्वायर. सेकेंड, ब्रिंगिंग डाउन द कॉस्ट ऑफ लेबर विद द हेल्प ऑफ स्पेशलाइजेशन. यू विल बी एबल टू लो डाउन द कॉस्ट ऑफ लेबर विद द हेल्प ऑफ स्पेशलाइजेशन. नेक्स्ट वन इज अफेक्टिंग इकोनॉमी इन स्टाफ. आप पूरे ओवर इकोनॉमी की हम लोग बात करें, स्टाफ में बोलो, मशीन में बोलो, लेबर में बोलो, एवरीथिंग. अगेन इन दिस कीप इन माइंड, वी हैव टू कीप ईच एंड एवरीथिंग स्टैंडर्ड. स्टैंडर्डाइजेशन में हमें पर्टिकुलर स्टैंडर्ड सेट करना है, बट वो स्टैंडर्ड वेरिएट नहीं होने चाहिए बहुत ज़्यादा. इट शुड बी, वी हैव टू कीप इट सिंपल. ओके, तो इफ वी कीप इट सिंपल, इट विल बी ईजी फॉर योर स्टाफ टू अंडरस्टैंड, फर्स्ट पॉइंट. एंड सेकेंडली, आपका जो प्रोडक्ट है वो प्रॉपर लोगों के भी नॉलेज में होगा और वो बिकेगा भी. अब ये जो इतने सारे साइज के मैंने शूज आपको बताए, 6 नंबर में 6.5, 6.75, इट्स वेरी माइन्यूट डिफरेंस. आप इतने सारे चीज़ों को भी लेके चलोगे तो बहुत मुश्किल होगी. तो यू हैव टू कीप इट सिंपल. आपने 6 साइज दे दिया, 7 साइज दे दिया, मतलब इफ एनी कस्टमर विल कम टू एंड से मुझे 6.25 साइज का शू चाहिए, देन आई थिंक यू आर गेटिंग इट की व्हाट आई एम सेइंग. अननेसेसरी डू नॉट इंक्रीज, डू नॉट वेरिएट योर प्रोडक्ट, कीप इट सिंपल, कि वर्कर्स के लिए भी बनाने में आसान हो, एंड डेफिनेटली इट विल हेल्प मार्केटिंग टीम टू सेल आउट द प्रोडक्ट ऑल्सो. फॉर दिस, इन दिस वन एग्जाम्पल आई कैन गिव यू, सपोज आई एम हैविंग कैफेटेरिया, मेरे यहाँ पर सिर्फ चाय और समोसा मिलता है. ओके, आई एम हैविंग अ कैफेटेरिया इन स्कूल एंड आई एम जस्ट सेलिंग आउट टी एंड समोसा. फिर मैंने कहा नहीं, थोड़ी सी वैरायटी बढ़ानी चाहिए, तो आई हैव स्टार्टेड कीपिंग कॉफ़ी, टी, समोसा का चोरी. फिर थोड़े से और वैरायटी बढ़ा दी, तो मैंने क्या किया, उसके साथ कचौरी के साथ, समोसे के साथ मुंगोड़े भी शुरू कर दिए और मड़ा पाव भी शुरू कर दिया. तो ये थोड़े बहुत वेरिएशन है जो मे बी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, मुझे ज़्यादा लेबर नहीं लग रहा, ज़्यादा मशीन्स नहीं लग रही, ठीक है. बट नाउ कम टू द, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द टी, आई एम कीपिंग डिफरेंट टाइप ऑफ टी, जिंजर टी, सिंपल टी, चॉकलेट टी. मे बी यू आर नोइंग द डिफरेंट फ्लेवर नाउ इज अवेलेबल, आई थिंक इन दमो ऑल्सो इट्स अवेलेबल, डिफरेंट वेराइटीज ऑफ टी ओनली, अलग अलग तरह की चाय. आपने वेरिएशंस दे दिए बहुत सारे, आपने बोला जिंजर टी, आपने ये बोला, वो बोला, ये बोला. अब कम टू द कॉफ़ी, कैपेचिनो, एक्सप्रेसो, कोल्ड कॉफ़ी, दिस कॉफ़ी, दैट कॉफ़ी, चॉकलेट कॉफ़ी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो बनाने के लिए लेबर चाहिए आपको, उस तरह के मशीन चाहिए आपको, उस तरह के टूल्स चाहिए, और इतना सब कुछ बनाने के बाद अगर वो बिक नहीं रहा है तो डेफिनेटली यू विल बी फेसिंग द प्रॉब्लम विद द कॉस्ट रिकवरी, यू आर अनेबल टू रिकवर द कॉस्ट, तो आप जाओगे लॉस में. सपोज मैंने अपने पास एक कॉफ़ी बनाने वाला रख लिया कि तुमको सारे तरह की कॉफ़ी बनानी है, तो आई एम हायरिंग यू, और पता लगा सिर्फ सिंपल कॉफ़ी इज़ इन डिमांड, लोग पी ही नहीं रहे बाकी तरह की कॉफ़ी, तो मुझे उस लेबर को कॉस्ट देनी पड़ रही, वो भी एक्स्ट्रा है, और जो उसके लिए मैंने टूल्स वगैरह लिए. सिंपल कॉफ़ी बनाने में कुछ नहीं लगता, दूध गर्म किया, कॉफ़ी डाली, शक्कर डाली, बन गई, बट द डिफरेंट थिंग्स. तो आई एम जस्ट सेइंग कि कीप योर प्रोडक्ट टू मिनिमम वेराइटीज एंड टाइप्स एंड साइज, एंड डू नॉट क्रिएट अननेसेसरी कन्फ्यूजन इन बाय इंक्रीजिंग द वेराइटी ऑफ द प्रोडक्ट. नाउ
This is all about the standardization and simplification. In standardization, we are keeping standard right from the procurement of raw material. Okay, raw material, yeah, the equipments, the tools, the machine which we are using, from machine we are using, and the size of product, weight of product, measure of product, length of product, everything. ये पेन का ये साइज़ है, इट इज़ कन्वीनियंट फॉर मी टू राइट. अगर ये साइज, पेन का साइज सिर्फ इतना होता, आप सोच लो इतने से पेन से भी मैं लिख लेती, बट ठीक है, मुझे थोड़ा अनकम्फर्टेबल लगता. और सेव द साइज ऑफ पेन इज दिस, यू आर प्रोवाइडिंग वेराइटी बट इट्स नॉट यूजफुल. हु इज एबल टू राइट विद दिस, ओनली दिस साइज ऑफ पेन? सम स्मॉल स्टूडेंट्स आर राइटिंग विद दिस साइज ऑफ पेंसिल, बट देर उनके हाथ छोटे होते हैं और उनको कंफर्टेबल लगता है, सो दे आर राइटिंग. बट मोस्टली टीचर्स आर सेइंग कि डोंट राइट विद दैट स्मॉल पेंसिल. एक्सक्यूज मी. सो कीपिंग, डोंट कीप द अननेसेसरी वेराइटी ऑफ योर प्रोडक्ट, एंड स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ द प्रोडक्ट इज इम्पॉर्टेंट. दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट साइंटिफिक टेक्निक विच इज यूज इन द प्रोडक्शन, एंड दिस पर्टिकुलर टॉपिक ऑलवेज कम इन केस स्टडीज. यू विल नॉट गेट डायरेक्ट क्वेश्चन ऑफ वॉट इज स्टैंडर्डाइजेशन एंड सिंप्लीफिकेशन, बट डेफिनेटली यू विल गेट द केस स्टडी रिलेटेड टू दिस पर्टिकुलर टॉपिक. सी आई थिंक यू विल बी सेइंग कि मैम आप हर टॉपिक को इम्पॉर्टेंट बता रहे हो, बट वट कैन आई से, दिस टॉपिक ऑलवेज कम, स्टैंडर्डाइजेशन एंड सिंप्लीफिकेशन. Now, after this, come to the next scientific technique. Now, the next scientific technique given by Taylor is differential piece wage system. Differential piece wage system, it means that providing different wages to different type of worker. Now, first I am starting with an example. Suppose I have hired two laborers to make boxes. To make boxes, I have employed two laborers. I have told them कि आप सुबह 9 बजे आ जाना, till evening, till 5 o'clock you have to work, and I will pay 200 rupees each. 200 each, two laborers. Now listen it carefully. If you will listen this example, I don't need to explain all this, isn't it? Now, I have hired two laborers and I told them you have to make boxes and I will pay you 200 each. Okay, so first labor made 200 boxes and second 180. अब मैंने कहा था उनको कि आप दोनों सुबह 9 बजे से 5 बजे तक काम करेंगे और मेरे लिए बॉक्सेस बनाएंगे. बट वॉट आई डिड, आई सेड देम आई विल पे 200 ईच, मैं दोनों को 200-200 रुपए दूंगी. अब यहाँ पे क्या हुआ, फर्स्ट वाला वर्कर ने क्या किया, 200 बॉक्स बना दिए, बट सेकेंड वाले ने क्या किया, 80 बनाए. इज इट फेयर टू पे 200 टू ईच ऑफ देम? इफ यू आर इन देयर प्लेस, इफ यू आर देयर इन देयर प्लेस, विल यू एक्सेप्ट दिस? नाउ व्हाट विल, व्हाट दिस विल, व्हाट विल हैपन, जो सपोज वी विल गिव देम नेम ए एंड बी. Next day, A will say, I have made 200 boxes and I am only getting 200 rupees. That means 1 rupee each box. And this B will saying, I have made 80 boxes and getting 200 rupees. That means more than 2 rupees for one box. Ye khush ho gaya, ye udaas ho gaya. He will be happy, but A will not be happy. So, ab kya hoga? Definitely, next day fir se maine dono ko bulaya. अब बी ने क्या किया, नेक्स्ट डे 80 बनाए, इसने क्या किया, इसने 100 बना दिए. ए इज हैबिचुअल ऑफ डूइंग द वर्क फास्ट एंड मोर एफिशिएंटली एंड गुड क्वालिटी ऑफ वर्क, तो वो कोशिश कर उसने कोशिश की कि मैं कम बनाता हूँ, बट उसने 100 बॉक्स बनाए, उसने फिर से 80 बनाए, मैंने फिर से दोनों को 200 रुपये दे दिए. तो वॉट इट हैपनिंग, मेरा प्रोडक्शन कम हो गया फर्स्ट, तो यहाँ पे 180 बने, यहाँ पे 280 बने थे. ऑन फर्स्ट डे टोटल बॉक्सेज वॉज 280, बट नेक्स्ट डे इट विल come to 180. Will I accept this production, type of production in my company? No, not at all. Not at all. Because we want more and more production. हमें production को बढ़ाना है. So what will I do? I will say, come next day, you have to prepare boxes. I will pay you 1 rupees each box. 1 rupee आपको एक box पे मिलेगा.
अब सपोज इफ आई एम गिविंग दिस 1 रुपीज ईच बॉक्स, वॉट द फर्स्ट वन हैड मेड 200 बॉक्सेस फर्स्ट डे, तो ही विल गेट 200 रुपीज, सेकेंड विल गेट 80 रुपीज. ओके, नाउ नेक्स्ट डे इसने 200 बनाए, इसने 200 बनाए थे, इसने कहा कि यार 200 मैं ज़्यादा बना सकता हूँ, मेरे पास और टाइम है, तो नेक्स्ट डे इसने क्या किया 220 बना दिए, ही विल गेट 220 रुपीज. नेक्स्ट वन ने बोला कि अरे जितने ज़्यादा बॉक्स बनाऊंगा मुझे मेरी इनकम उतनी ज़्यादा होगी, तो इसने और ज़्यादा प्रोडक्शन किया, तो इसको नेक्स्ट डे मिले 120. हियर टेलर इज टॉकिंग अबाउट द एफिशिएंसी ऑफ द वर्कर. He is saying we should not pay the same amount to the efficient and inefficient worker. First, we have talked earlier कि हमें workers को efficient and inefficient में दो में divide करना है. And those who are doing work efficiently, they will be paid more as compared to those who are not doing the work efficiently. They will definitely be paid less. तो अब क्या होगा, जो ज़्यादा काम कर रहा है उसको हम ज़्यादा amount दे रहे हैं और जो कम कर रहा है उसको हम कम दे रहे हैं. तो जो देखो मेरी इस condition में क्या था, नेक्स्ट डे इसने 200 की जगह 220 बॉक्सेस बनाए, उसको ज़्यादा पैसा मिला, ही इज़ मोटिवेटेड टू मोर डू मोर वर्क बिकॉज ही इज़ हैविंग दैट कैलिबर, ही इज़ हैविंग टाइम, ही इज़ एफिशिएंट, दैट मच एफिशिएंट कि ही कैन मेक मोर बॉक्सेस. तो इसने अपनी स्पीड बढ़ाई, इसको पैसे ज़्यादा मिले, इसलिए बी ने भी अपने आप में चेंज लाया और इसने भी अपनी स्पीड बढ़ा के ज़्यादा बॉक्सेस बनाए. दैट मीन्स पेइंग मोर टू ए विल डेफिनेटली मोटिवेट द पर्सन बी ऑल्सो टू प्रोड्यूस मोर. तो दिस विल डेफिनेटली हेल्प कि हम अगर ज़्यादा पेमेंट किसी को कर रहे हैं तो जिसको कम मिल रही है वो भी मोटिवेटेड होगा कि मैं ऐसा कुछ करता हूँ कि मैं भी ज़्यादा वालों में आ जाऊँ. दैट मीन्स आई एम एन इनएफिशिएंट वर्कर बट आई हैव टू डू समथिंग सो दैट आई विल बी इंक्लूडेड इन एफिशिएंट वर्कर सो दैट आई विल गेट मोर वेजेस. ओके, नाउ कम टू द पॉइंट्स, वॉट आर द ऑब्जेक्टिव ऑफ डिफरेंशियल पीस रेट वेज सिस्टम. फर्स्ट, पेइंग डिफरेंट रेट ऑफ वेजेस टू एफिशिएंट एंड इनएफिशिएंट एम्प्लॉयज, अलग अलग वर्कर्स को देना है, एफिशिएंट को अलग, इनएफिशिएंट को अलग, एक्स्ट्रा टू एफिशिएंट वर्कर्स, एक्स्ट्रा अमाउंट देना है एफिशिएंट वर्कर्स को, उनको मोटिवेटेड रखने के लिए सो दैट दे विल बी मोटिवेटेड. एंड अल्टीमेटली गेटिंग मोर अमाउंट विल हेल्प इनएफिशिएंट वर्कर्स, दे विल ऑल्सो गेट मोटिवेटेड, इट मोटिवेट्स इनएफिशिएंट एम्प्लॉयज ऑल्सो. इनएफिशिएंट को भी मोटिवेशन होगा कि मैं ज़्यादा काम करूँगा तो मुझे भी ज़्यादा अमाउंट मिलेगा और अल्टीमेटली द मेन एम ऑफ आवर ऑर्गेनाइजेशन, हमारा प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन ऑटोमेटिकली इंक्रीजेस. इन दिस एग्जांपल आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, इसने 220 बनाए, इसने 120 बनाए, तो हमारा हो गया 340. सी वर्कर्स आर वर्किंग फॉर मनी ओनली, बाकी कंडीशन मैंने हमेशा कहा है, बाकी सारी कंडीशन आपकी बाद में आती है बट पहले पैसा आता है. तो दोस्त आपको अगर लग रहा है कि एफिशिएंट है तो उसको ज़्यादा देना है और जो अगर इनएफिशिएंट है तो फिर उसको कम अमाउंट देना है. तो डेफिनेटली इट विल मोटिवेट बोथ, कम वाला भी कोशिश करेगा कि वो एफिशिएंट वर्कर में आ जाए. दिस एग्जांपल इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस डेफिनेटली हैव द वर्कर्स टू बी गेट मोटिवेटेड. नाउ कम टू द लास्ट टेक्निक गिवन बाय द टेलर, दैट इज मेंटल रिवोल्यूशन. वी हैव अर्लियर ऑल्सो टॉक्ड अबाउट दिस मेंटल रिवोल्यूशन, अगेन वंस अगेन आई एम एक्सप्लेनिंग यू दिस टेक्निक. नाउ अवर लास्ट नेक्स्ट एंड द लास्ट प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक टेक्निक गिवन बाय टेलर इज मेंटल रिवोल्यूशन. बिफोर स्टार्टिंग दिस पर्टिकुलर टॉपिक आई विल गिव यू, वी हैव डिस्कस दिस टॉपिक अर्लियर ऑल्सो इन वन ऑफ द प्रिंसिपल गिवन बाय द टेलर, दैट इज कॉपरेशन नॉट इंडिविजुअलिज्म. दिस इज द सेम रिलेटेड, इन्होंने वो उसी चीज़ को टेक्निक्स में भी डाला है कि मेंटल रिवोल्यूशन होना चाहिए. What is the meaning of mental revolution? It means change in the attitude of workers as well as the managers, change in the thinking of both. Mental revolution means change in the attitude or the thinking of both the workers and managers from that competition to cooperation. उनके बीच में जो competition है उसको खत्म करना है and cooperation लाना है. What is the competition between them? That I have told you earlier, the organization is divided into two part, manager part and workers part, M and W. What managers are thinking? That they are thinking workers are unwantedly,
मतलब दे आर जस्ट डिमांडिंग ऑल द टाइम, दे आर डिमांडिंग, दे आर नॉट डूइंग द वर्क विथ फुल कॉपरेशन, दे आर नॉट डूइंग द वर्क विथ फुल एस्पिरेट, फुल एफर्ट्स. एंड वॉट द वर्कर्स आर थिंकिंग कि वी आर डूइंग अवर वर्क बट द मैनेजमेंट इज नॉट रिस्पॉन्डिंग, दे आर नॉट पेइंग अस गुड वेजेस, गुड अमाउंट ऑफ सैलरी, एंड दे आर ऑलवेज पार्शल, दे आर नॉट एट ऑल थिंकिंग अबाउट अस. मैनेजमेंट को लगता है वर्कर्स फालतू की डिमांड करते हैं, फालतू की कंप्लेंट्स करते हैं, बट कोई काम नहीं करते. एंड वर्कर्स को लगता है कि मैनेजमेंट हम पे ओवरबर्डन करता है काम, बहुत ज़्यादा काम देता है, और उसके उसमें हमें प्रॉपर सैलरी भी नहीं देता है. तो बोथ आर हैविंग एटीट्यूड प्रॉब्लम विथ ईच अदर. मैनेजमेंट डोंट लाइक द वर्कर्स एंड वर्कर्स डोंट लाइक द मैनेजर. बट वॉट ही सेइंग, टेलर इज सेइंग, वी नीड अ कंप्लीट चेंज, ओवरऑल चेंज इन द थिंकिंग और द एटीट्यूड ऑफ बोथ एम एंड डब्ल्यू, दैट इज मैनेजमेंट पार्ट एंड द वर्कर्स पार्ट. दे बोथ शुड थिंक कि दे बोथ, वेन दे बोथ जॉइन हैंड्स, देन ओनली अवर ऑर्गेनाइजेशन विल सक्सीड. विदाउट वर्कर्स मैनेजमेंट ओनली कैन प्लान, वर्क विल नॉट कंडक्ट इट. सो दोनों के हाथ मिला के चलने से ही ऑर्गेनाइजेशन का बेनिफिट है. एंटिल मतलब दोनों को मिल के ही करना है काम. तो फॉर दिस दे बोथ हैव टू चेंज देयर थिंकिंग अबाउट ईच अदर. फर्स्ट इज चेंज इन एटीट्यूड ऑफ वर्कर्स एंड मैनेजमेंट. आई एम नॉट सेइंग, इवन द टेलर इज नॉट सेइंग कि ओनली वर्कर्स हैव टू चेंज देयर थिंकिंग, मैनेजमेंट ऑल्सो हैव टू चेंज देयर थिंकिंग. बिकॉज द मैनेजमेंट की सक्सेस कब होती है, जब वर्कर काम करते हैं. हमने बहुत सारे एग्जाम्पल पहले भी देखे, स्टोरी देखी थी लॉयन एंड रैबिट वाली, वो भी यहाँ पे बहुत अच्छी काम करती है. कि जब तक आपके वर्कर्स काम नहीं करेंगे, आपका काम बाहर लोगों को नहीं दिखेगा. आप सिर्फ प्लानिंग कर सकते हो, वर्कर काम करने वाले होते हैं. नेक्स्ट, रूलिंग आउट द फीलिंग ऑफ सस्पिशन एंड प्रेजुडाइस. द फीलिंग ऑफ सस्पिशन एंड प्रेजुडाइस, मतलब जो उनके मन में पहले से थिंकिंग है कि मैनेजमेंट हमारे बारे में सोचेगा ही नहीं, हमें बस काम ओवरबर्डन करता है, सोचता ही नहीं कि हम कैसे काम करेंगे. तो ये सब जो उनके प्रेजुडाइज हैं, और जो मैनेजमेंट के हैं कि वर्कर्स कुछ काम ही नहीं करते, दे आर जस्ट सिटिंग आइडल एंड मोर एंड मोर डिमांडिंग, तो उनको ये थिंकिंग पूरी तरह से रूलिंग आउट में चेंज करनी, खत्म करनी. लास्ट वन, कॉपरेशन, वी कैन राइट इज नॉट कॉम्पिटिशन. उनको आपस में कॉम्पिटिशन नहीं करना है एक दूसरे से, उनको कॉपरेशन के साथ चलना है. तो दिस इज द मेंटल रिवोल्यूशन पॉइंट, दिस इज ऑल्सो रियली वेरी इंपॉर्टेंट. ये हमने इंडिविजुअलिज्म, सॉरी कॉपरेशन नॉट इंडिविजुअलिज्म वाले पॉइंट में पढ़ा था, इन द प्रिंसिपल गिवन बाय दिस टेलर ओनली. दिस ही हैज गिवन एज द टेक्निक ऑल्सो, कि दिस शुड बी द टेक्निक. सी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ किसी एक पर्सन के कारण नहीं चलती. मैनेजमेंट को लगेगा कि हम इनको इतने सारे इक्विपमेंट्स प्रोवाइड कर रहे, इतने सारे टूल्स दे रहे, बट इन लोग जबरन के बिना कारण उसको मिसहैंडल करके तोड़ देते हैं, बार बार ख़राब करते हैं, ताकि काम जानबूझ के धीरे काम करते हैं ताकि प्रोडक्शन टाइम पे ना हो, ठीक है. बट व्हाट वर्कर्स विल डू, हमारा दिन का काम इतना ही, इन्होंने हमें ओवरबर्डन कर दिया. तो दोनों के बीच में कॉम्पिटिशन, एक फीलिंग ऐसी आ जाएगी कि चलो हमें नहीं करना है ना, दोनों बट इफ वी आर डूइंग, दे आर ज्वाइनिंग हैंड्स एंड डूइंग द वर्क टुगेदर, they can definitely enjoy the work and definitely they will go to are going to be achieve the objective of the organization, that will help. So all these techniques are not just we are saying na, Rome is not built in a day. So all these techniques are not built in a day. They have applied this technique in their organization again and again, again and again. They have observed it, usko proper study kiya, then only the tailor has given us this techniques. And so many companies, so many examples are also given in your book, so many companies are using all these techniques in their organization and they are successful also. Ki hum ye nahi kahenge use kar rahe but successfully. So we have discussed all the 5 techniques, we have discussed all the principle of scientific management also, and principle of management given by Henry Fayol also. So all these principle are important, learn them by heart. अगर प्रिंसिपल का नाम आता है तो आपको एक लाइन में वो प्रिंसिपल एक्सप्लेन करते आना चाहिए. व्हाट इज़ द प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी? नो डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन एनी जेंडर, एनी कास्ट, एनी रिलीजन एक्सेट्रा. व्हाट इज़ प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर? एवरीथिंग शुड बी एट देयर प्लेस, एवरीथिंग शुड हैव अ प्रॉपर प्लेस, एंड दैट थिंग शुड बी इन देयर प्लेस. तो इस तरह से आप शॉर्ट मेक द शॉर्ट पॉइंट ऑफ द पर्टिकुलर प्रिंसिपल एंड लर्न इट प्रॉपरली. सी, आपको एक प्रॉपर पॉइंट याद होगा तो डेफिनेटली यू कैन राइट इट इन 3-4 लाइन्स. लर्न द प्रॉपरली, कि एक लाइन का आंसर आप की तरह आप याद करो. डेफिनेटली अगर 3 मार्क्स से भी वो आता है तो आप उसको इंक्रीज कर लोगे विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल.
So these are all the techniques given by the Fayol and the Taylors. Just we have completed all the principles and scientific techniques. Now, as I have told you earlier, the importance of principle of management, I will explain you after completing all the principle, so that it will be very easy for you to understand. So in my next video, we will discuss the topic about the importance of management and some similarities and dissimilarities between the principles and techniques given by Fayol and Taylors. So that's all for today. Thank you very much.